दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाय। बदलते मौसम में कई तरह के वायरल इन्फेक्शन फैलने लगते हैं जो सेहत को नुकसान पहुंचा देते हैं। जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है वे इस तरह के वायरल इन्फेक्शन के शिकार जल्दी हो जाते हैं और लंबे समय तक के लिए इसमें जकड़ भी जाते हैं। दोस्तों, बदलते मौसम में कोल्ड और कफ लोगों को बहुत ज्यादा परेशान करती है, जिसमें खांसी सबसे ज्यादा हालत खराब कर देती है। खांसी न सुकून से काम करने देती है और न ही नींद आने देती है। सूखी खांसी होने पर ज्यादा तकलीफ होती है। लोग खांसी और जुकाम से छुटकारा पाने के लिए लोग अंग्रेजी दवाइयों का सेवन करते हैं, जिससे फायदा होने के बजाय और ज्यादा नुकसान हो जाता है। तो आइए बिना किसी देरी के जानते हैं सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या को ठीक करने का घरेलू उपाय। इसके लिए सबसे पहले हमें लेनी है 5 से 6 लौंग। फिर इसके बाद हमें लेनी है 8 से 10 काली मिर्च। अब हमें इन लौंग और काली मिर्च को तवे पर भून लेना है। इन्हें हमें तब तक भूनना है जब तक इनका कलर अच्छे से बदल नहीं जाता। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इन दोनों चीजों को अच्छे से भून लिया है। भूनने के बाद आपने इन लौंग और काली मिर्च को पीस लेना है। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इन्हें पीस भी लिया है। अब आपने लेना है थोड़ा सा अदरक। अब हमें इसको अच्छे से छील लेना है और छीलने के बाद हमें इसका कद्दूकस करके रस निकाल लेना है। ये देखिए दोस्तों, हमने इसका रस निकाल लिया है। अब हमें इस अदरक के रस की 1 चम्मच लौंग और काली मिर्च के इस पाउडर में डाल लेनी है, कुछ इस प्रकार से। और अंत में आपने लेना है 1 चम्मच शहद, और यह शहद भी हमें इन सभी चीजों में डाल लेना है, कुछ इस प्रकार से। अब आपने इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो ये देखिए दोस्तों, हमने इन सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। और मिक्स हो जाने के बाद आपका ये सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या का नुस्खा तैयार हो चुका है। अब जानते हैं कि हमें इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, जब भी आपको सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या होती है तब आपने मेरे बताए अनुसार इस नुस्खे को बनाना है और सुबह के समय आपने इस नुस्खे को अपनी उंगली की मदद से चाट लेना है, यानी इस नुस्खे को खा लेना है। इसी प्रकार से दोपहर के समय भी और रात के समय भी, यानी आपने सुबह, दोपहर और शाम के समय इस नुस्खे का सेवन करना है। और इस नुस्खे का सेवन करने के बाद आपने ऊपर से 1 गिलास गर्म पानी पी लेना है। लगातार 3 से 4 दिन तक इसका सेवन करने से आपकी सर्दी, खांसी और जुकाम की समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों, यह बहुत ही कारगर घरेलू नुस्खा है इन सभी समस्याओं को जड़ से खत्म करने के लिए, तो इसे जरूर आजमाएं। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।